अरे वाह, आज तो मैं टेस्टी अंडा खाऊंगा। चलो अंडे के छिलके को निकाल लेता हूँ। अरे वाह, निकाल लिया। चलो अंडा खाता हूँ। अरे नहीं, मैं नहीं खाऊंगा, पहले बाबू को दे देता हूँ। ये लो बाबू, तुम खा लो। अच्छा ठीक है पापा, चलो मैं ही खा लेता हूँ। अरे बाप रे, ये तो नकली है पापा। अरे बाप रे, ये कैसे हो गया? चलो मैं दूसरे अंडे को छील कर देखता हूँ, ये नकली है कि असली है। अरे ये भी नकली निकल गया। अरे बाप रे, चलो बाबू आज हम लोग नहाने जाएंगे। अरे बाप रे, वो देखो बाबू केक है, चलो इसे खा लेता हूँ। अरे नहीं बाबू, मैं नहीं खाऊंगा, पहले तुम खा लो। अच्छा ठीक है पापा, चलो मैं इसे खाता हूँ। अरे बाप रे, ये तो नकली है पापा, ये देखो। अरे हाँ, ये तो नकली निकल गया। अरे बाप रे, अरे वाह बाबू, खेलने में तो बहुत मजा आया। अरे बाबू, ये देखो चॉकलेट वाला आइसक्रीम, चलो इसे ले लेते हैं। चलो मैं इसे खाता हूँ। अरे नहीं, ये नकली निकल गया, तो चलो पहले इसे ले जाके चंपा को देते हैं। अरे वाह बाबू, तुमने मेरे लिए लाया, लाओ मैं इसे खा लेती हूँ। बहुत टेस्टी है।